नमस्कार ओडिशा प्राइम बुलेटिन को स्वागत करुछि मु बापी खबर आरंभ करबा हेडलाइन छरो भारतीय पायलट को छाड़ा प्रसंग पाकिस्तान रखिला शर्त कहिला खोला मस्तिष्क विचार करबा पई पाकिस्तान प्रस्तुत भारत पाकिस्तान मध्यरे चलिछि अघोषित युद्ध यार प्रभाव रे एबे पाकिस्तान विमान सेवा बंद लाहौर ठारु अटारी एक्सप्रेस को मध्य बातिल कला पाकिस्तान इजिप्टरे भयंकर ट्रेन दुर्घटना प्लाटफर्म रे बाड़े हेला ट्रेन 25 जनकर मृत होइतवा बळे 75 रु अधिक आहत आसुछि निर्वाचन टिकेट पई कांग्रेस भवन एबे चळ चंचळ आसंता 10 तारीख सुधा हेबो चूड़ांत प्रार्थी तालिका ରାଜ୍ୟରେ କାଳବୈଶାଖୀର ତାଣ୍ଡବ ଆହୁରି 12 ଘଣ୍ଟା ନେଇ ସତର୍କ ଜାରି କଲା ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ଝଡ଼ ତୋଫାନ ସହ ବଜ୍ରପାତ ନେଇ ସତର୍କ ରହିବାକୁ ପରାମର୍ଶ ଏବେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ଭାରତୀୟ ପାଇଲଟକୁ ଛାଡ଼ିବା କଥା ନେଇ ପାକିସ୍ତାନ ରଖିଲା ସର୍ତ୍ତ କହିଲା ଖୋଲା ମସ୍ତିଷ୍କରେ ବିଚାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛି ପାକିସ୍ତାନ ତେବେ ଏଭଳି ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଦେଶ ନିଜର ସାହସ ପାଇଲଟକୁ ପାକିସ୍ତାନ କବଳରୁ ମୁକୁଳାଇବା ପାଇଁ ସରକାରଙ୍କୁ ଚାପ ପକାଉଛନ୍ତି ଅନ୍ୟପଟେ ପାକିସ୍ତାନର ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରୀ ଶାହ ମହମ୍ମୁଦ କିରୁସି ଭାରତୀୟ ପାଇଲଟକୁ ଛାଡ଼ିବା ଉପରେ ଏକ ବଡ଼ ବୟାନ ଦେଇଛନ୍ତି ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରୀ ଭାରତୀୟ ପାଇଲଟକୁ ଛାଡ଼ିବା ଉପରେ ଏକ ସର୍ତ୍ତ ରଖିଛନ୍ତି କିରୁସିଙ୍କ କହିବା ଅନୁସାରେ ଭାରତ ପାକିସ୍ତାନ ମଧ୍ୟରେ ସ୍ଥିତି ସାମାନ୍ୟ ହେବା ପରେ ମୁକୁଳାଇବା ଉପରେ ଅଧିକ ବିଚାର କରାଯିବ କ୍ୟୁରେସି କହିଛନ୍ତି ଯେ ଭାରତୀୟ ପାଇଲଟ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସୁରକ୍ଷିତ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଧ୍ୟାନ ରଖାଯାଉଛି ଶାହା ମହମ୍ମୁଦ କ୍ୟୁରେସିଙ୍କ କହିବା ଅନୁସାରେ ମୁଁ ଭାରତ ଏବଂ ଭାରତର ଜନତାଙ୍କୁ ଏହା କହିବାକୁ ଚାହେଁକି ପାକିସ୍ତାନ ଏକ ଦାୟିତ୍ୱବାନ ଦେଶ ଏବଂ ଏଠାକାର ବାୟୁସେନା ମଧ୍ୟ ନିଜ ଦାୟିତ୍ୱ ଜାଣିଛି ଆମେ ଜେନ୍ଭୋକ୍ କନ୍ଭେନ୍ସନ୍ ସହ ପରିଚିତ ଅଛୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆମେ କହି ରଖୁଛୁ କି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଲଟ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସୁରକ୍ଷିତ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଯତ୍ନ ମଧ୍ୟ ନିଆଯାଉଛି ତାଙ୍କୁ ଯାହା ବି ଆବଶ୍ୟକ ତାଙ୍କୁ ସୁଚାରୁ ରୂପେ ଯୋଗାଇ ଦିଆଯାଉଛି ତେବେ ତାଙ୍କ ସହ ଆମର କୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଶତ୍ରୁତା ନାହିଁ ଯଦି ପରିସ୍ଥିତିକୁ ଦେଖି ପାକିସ୍ତାନ ସରକାର କୌଣସି ଜରୁରୀ ପଦକ୍ଷେପ ନେଉଛନ୍ତି ତେବେ ତାହା ହିଁ କରାଯାଇପାରିବ ତେବେ ଅନ୍ୟପକ୍ଷରେ ଭାରତ ପାକିସ୍ତାନର ଡେପୁଟି ହାଇ କମିଶନରଙ୍କୁ କହିଛନ୍ତି ଯେ ପାକିସ୍ତାନ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଆଘାତ ପାଇଲଟଙ୍କ ଭିଡ଼ିଓକୁ ପ୍ରଚାରିତ କରୁଛି ତାହା ଜେନ୍ବା କନ୍ଭେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ୍ ହ୍ୟୁମାନିଟି ଲର ବିପକ୍ଷରେ ରହିଛି ଭାରତ ପାକିସ୍ତାନକୁ ନିଜ ପାଇଲଟକୁ ତୁରନ୍ତ ଛାଡ଼ିବା ଏବଂ କୌଣସି ଆଘାତ ନ କରିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ କହିଛି मेरा बेटा पंकज कुमार एयरफोर्स में 7 साल पहले भर्ती हुआ था अभी फिलहाल श्रीनगर में पोस्टिंग था और पोस्टिंग उसकी आने वाली थी अभी वो मेरे को 2:45 सूचना मिली थी कि वो किसी क्रास दुर्घटना उनका MI-17 दुर्घटनाग्रस्त हो गया है और उसमें उस जितने जवान जितने अफसर थे वो सारे मारे गए हैं वो सभी शहीद हो गए हैं ये इससे ज़्यादा जानकारी नहीं मिल पाई अभी उन्होंने बताया कि जैसे ही सूचना मिलती रहेगी आपको बताते रहेंगे अगेंस्ट अ टेररिस्ट training camp of Jaish-e Mohammed in Pakistan. Based on credible evidence that Jaish-e Mohammed intended to launch more attacks. Against this counter-terrorism action, Pakistan has responded this morning by using its air force to target military installations on the Indian side. Due to her high state of readiness and alertness, Pakistan's attempts were foiled successfully. पूरा भारत राष्ट्र ये विंग कमांडर अभिनंदन के साथ है आपके शौर्य को हमारा सबका सल्यूट पाकिस्तान ने ये जो हरकत की है उस हरकत को पाकिस्तान को बहुत महंगा पड़ने वाला है क्योंकि जिनेवा कन्वेंशन जो है उसके अनुसार आप जब भी POW को लेते हैं यू आर नॉट सपोज टू टच हिम लेकिन पाकिस्तान ने बहुत मारा है विंग कमांडर अभिनंदन को जिसका उनको जवाब जरूर देना पड़ेगा दूसरी चीज उन्होंने आर्टिकल 13 ये जिनेवा कन्वेंशन का वायलेट किया है जो कहता है कि हमें कि उस देश को कोई भी वीडियो या फोटोग्राफ्स जारी नहीं करने चाहिए जिससे कि पब्लिक क्यूरियोसिटी ये इंस्टिगेट हो या पब्लिक सेंटिमेंट्स को हर्ट हो और पाकिस्तान ने वही किया कल जो फोटोग्राफ्स और कल जो वीडियोज जो भेजे पाकिस्तान ने तो Pakistan has already violated the Geneva Convention and we'll take this matter into the United Nations. ଆସିବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବରକୁ ଭାରତ ଏବଂ ପାକିସ୍ତାନ ମଧ୍ୟରେ ଦ୍ୱିପାକ୍ଷିକ ସମ୍ପର୍କ ଉତ୍କଟ ସ୍ଥିତିରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା ବେଳେ ଗୁରୁବାର ସମଝୋତା ଏକ୍ସପ୍ରେସ୍ ଚଳାଚଳ ବନ୍ଦ କରିଛି ପାକିସ୍ତାନ
लाहौर अटारे आसुवा ट्रेन सप्ताह को दुई थर अर्थात सोमवार और गुरुवार दिन चलाचल करते पाकिस्तान रेलवे एसडीएम कहवा अनुजाई सुरक्षा समस्या उत्कट स्थिति में पहुंची थी कौन अघटन को एड़ाइवा रेल सेवा बातिल कर आज ट्रेन सका 8 समय 16 जन जात्री को नहीं पाकिस्तान छाड़क तेज एक पाकिस्तान टीवी चैनल यह विषय में खबर प्रसारण करवर्त नोटिस जाए यह ट्रेन बातिल रुधवार भारत पक्षर कहुता ट्रेन सेवा पूर्व निर्धारित समय अनु चलो तेज दिल्ली अटारी जाऊ ट्रेन 11:20 समय दिल्ली छाड़ा सूचना दी जाता है तीन जन पाकिस्तानी और 24 जन भारतीय थे समझौता एक्सप्रेस नाम समझौता बुझाणु आसी तेज 1971 युद्ध पर दुई देश मध्य सिमला ठार होता बुझाणा पर 22 जुलाई 1976 ट्रेन चलाचल होता। आसवा परवर्त खबर को बलांगीर जिला तुसरा डाक्तरखाना पाया वृद्धि दाबी नहीं गत 10 दिन धरी आंदोलन चलता बेले गत 2 दिन है गुड़भड़ा ब्लक ओ एनएससी कार्यालय बंद करने निष्पत्ति विभाग अधिकारी लिखित भाव जन दीजा या सत्वे तुसरा एनएससी नूतन कार्यालय उद्घाटन और युव बाहन को मोबाइल बंटन कार्यक्रम खबर पाई नागरिक कमिटर सदस्य मैंने यह विरोध करते पुलिस युव बाहन कर्मकर्ता सहित नागरिक कमिटी सहित धस्ताधस्ती होता एपरिक उद्घाटन कार्यक्रम सरी जाता बेले मोबाइल बंटन कार्यक्रम अधारू बंद रही अंपक्ष विजु युव बाहन ब्लक संयोजक त्रिलोचन दोना कहते गत 25 तारीख दिन मोबाइल दि सारी आज खाली सिम कार्ड बंटन कर आमर हॉस्पिटल दाबी रे पाया बुदिल लगी हॉस्पिटल रो पाया बुदिल लगी आम गुड़बेला ब्लॉक एवं तुसरा एनएससी बंद डगरा दीलु ताकि नोटिस भी दिया दिया बंद बंद हवा बोली करी किंतु आमर कथा नहीं मानकर एनएससी ऑफिस खुलम खुला चली आज इन्हें जिनका बीजेडी ऑफिस बलिया कर देले ना शासक दल पार्टी किंतु आमर प्रति किए ध्यान नहीं देवार आम शांति श्रृंखला सहित बंद करवा चाहूँ किंतु से विराट कमिटी डिसीजन अनुजाई प्रति सरकारी ऑफिस को चिट्ठी कराई तीन चार दिन आगु से कहते आमको सहयोग करवार लगी किंतु परितापर विषय ये तुसरा एनएससी आमको सहयोग नहीं करवार गोष्ठी लोक आसिक भंजनगर में बहु आनंद उत्साह बाद विवाद बहुत दिन धरी जो दाबी होता तहार आज अंत घटी गुमसुर वीर विप्लव श्री चकरा विषय 10 फुट उच्च एक ब्रोंज प्रतिमूर्ति उन्मोचित होती यह प्रतिमूर्ति मूल्य 11 लक्ष या 8 क्विंटाल ओजन जमापड़ तेज खंडगिरी श्रीपीश्रे सरस कुमार भंज यह मूर्ति को या जमापड़ या पूर्व वीर चकरा प्रेमी एकाठी हो चकरा घाटी माटी तारसिंह निकटस्थ माँ रणघंटा देवीपीठ मर्शाल आज्ञामाल और कोकोलबा नदी पाणी आनी एक शोभा भंजनगर को आसी शोभा समय बहु गाँ और छक निकट में अपूर्व उत्साह सह हुहुड़ और विभिन्न बाद्य बादना सह चकरा जय जय गान शुणा को मिलता भंजनगर उपेन्द्र छक निकटू भेजीपुर बाइपास छक तथा चकरा प्रतिमूर्ति निकट को पहुंची यह मशाल और आज्ञामाल बहु विद्यालय और महाविद्यालय छात्र छात्री बहु बुद्धिजीवी चकरा प्रेमी सह बाघ घोड़ा राजा राणी आखड़ा और शगड़गुड़ी नृत्य परेशन कर प्रतिमूर्ति अभिमुखे जात्रा करते कार्यक्रम में मुख्य अतिथि भाव श्री अशोक कुमार पंडा पर्यटन मंत्री सम्मानित अतिथि भाव श्री विक्रम केशरी आरुख योगदान देते कटक जिला बीजेडी अनुसूचित जाति कार्यकारी सभापति हरेकृष्ण बेहरा बुधवार पूर्वाह्न महांगा निर्वाचन मंडली उसंग पंचायत कौडुगला बुढ़ी जागुड़ी पीठ से एक सांबादिक सम्मेलन आयोजन करते श्री बेहरा को महांगा निर्वाचन मंडली बीजेडी विधायक टिकेट दि जाऊँ अनुगत मैंने दावी करते अवसरप्राप्त एक प्रशासनिक अधिकारी महांगार शंख चिन्ह में निर्वाचन लड़े विजयी बहु उन्नयनमूलक कार्य हो पार और दुर्नीति को रोक से प्रतिश्रुति स्थानीय विधायक तथा टाणुआ मंत्री प्रताप जेना को विरोध कर दलय ब्यनर में हरेकृष्ण सांबादिक सम्मेलन यठार बेस्त चर्चार विषय होता सहित पूर्वतन सरपंच मीनकेतन देहरी पूर्वतन नायब सरपंच निरंजन बेहरा समाजसेवी खुंज बेहरी प्रधान सहित शताधिक समर्थक हरेकृष्ण प्रेसमिट्रे उपस्थित थे आमर पूर्वतन सरपंच नायब सरपंच ये विषय सब कहले किपर सचोटतार सहित आम पंचायत 5 वर्ष चलता से वर्तमान 64 पंचायत बुली जेहेतु मु विजु जनता दल को दरखास्त करजु जनता दल तरफ जदि मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री ओडिशा जेकि विजु जनता दल सभापति जदि मते प्रार्थी रूपे विजु जनता दल तरफ महांगा निर्वाचन मंडली
को चयन करती ताहले मु निश्चित लोक मान सहित रही सेवा करी जो दुर्नीति चली जो लोक मानकर वर्तमान प्रकाश करते जो चली सबू गरीब लोक मैंने हईराण होती हो पारे मुझे लोक मान सहित रही विकास साधन करी। सेपरि कटक जिला सालेपुर ब्लक नादुलगड़ा ठारे मो बुथ सबुठारु मजबूत कार्यक्रम अनुष्ठित होइछि। एथिरे माननीय प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी सारा भारत बर्षर बीजेपी कार्यकर्ता मानक सह सीधासलख कथा होइथिले। प्रथमे अगरतला और त्रिपुरा उत्तरप्रदेश झारखंड अंचल बीजेपी कर्मी मानक बीजेपी सरकार सारा देश में एक मजबूत सरकार एपरिक 2019 वर्ष समस्या को दूर करने अवगत कराइले। एक कार्यक्रम में कटक जिला बीजेपी सभापति चौधरी हेमंत साहू रश्मि रंजन लेंका कटक जिला कृषक मोर्चा सभापति किशोर चंद्र तराय प्रमुख उपस्थित थे। आज सारा भारत वर्ष तथा ओडिशा रे मो बूथ सबठ मजबूत ये कार्यक्रम रे आमर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साधारण लोकों सहित वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन सहित जिलार मंडलर समस्त कार्यकर्ता सहित संवाद आदान प्रदान इंट्राक्शन जो करी ये लोक मानकर कौन चिंताधारा प्रकट करुछंती भावना कौन अच्छी ये देश को आगे नापी विकास पथ नापी आगे जो इलेक्शन आसुच्छे लोक मानकर चिंताधारा ये अंचल विकास युवक मानकर मानने निजुक्ति विभिन्न जिनसे सी निजे निजे साधारण लोक भी पाकिस्तान अस्त्रविरोधी उल्लंघन मुकाबला और सीमांत अंचल में पेट्रोलिंग कर भारतीय वायुसेनार एक हेलिकप्टर गतकाल सका जम्मू काश्मीर बड़गाम ठारे दुर्घटनाग्रस्त होता बेले मध्यान ए संपर्क में पुलिस पक्षर् सूचना दी जाता पूर्व हेलिकप्टर थी दुईज पायलट मृत्यु होता कहला हे पुलिस एथे छः जन भारतीय वायुसेना अधिकारी और जड़े स्थानीय लोकों मृत्यु घटी स्पष्ट कर। गंजाम जिला पोलसरा अंचल में अणसंगठित भाव कार्य करुवा बहु महिला पुरुष श्रमिक मानक निर्माण श्रमिक भाव पंजीकृत कराई दक्षता वृद्धि निम्ते आवश्यक अनुजाई व्यवस्था ग्रहण करा जहां राज्य सरकार पक्षर् पोलसरा राणीपड़ा स्थित लंगलेश्वर कल्याण मंडप ठारे जिला श्रम अधिकारी शिवनारायण साहू के अध्यक्षत एक विराट निर्माण श्रमिक समावेश अनुषित होता। उक्त कार्यक्रम को मुख्य अतिथि भाव में पोलसरा विधायक श्रीकांत साहू सम्मानित अतिथि भाव में श्रमिक सामुख्य गंजाम जिला संपादक संतोष कुमार बेहरा योगदान देते। केन्द्रापड़ा जिला मर्साखाई ब्लॉक अंतर्गत मुसाड़िया ग्राम से अग्निकाण्ड में सर्वस्व रहा पर सहायतार हाथ बढ़ाई केन्द्रापड़ा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी प्रेसिडेंट प्रमोद कुमार साहू से अग्नि विपन्न को दुई परिवार को बासन कोसन सहित उभय परिवार को 2000 टंका लेखाएं आर्थिक सहायता जोगाई दी। जो बंधकटा पंचायत मर्साई ब्लॉक खबर पाइली जनैक सांबादिकू गणमाध्यम इलेक्ट्रोनिक मीडिया जे ये घर पड़ जाइए कल पाइले खबर घर तो मुझे देख ली पूरा ध्वंस हो जाए किसी नहीं आज केन्द्रापड़ा क्रेडिट सोसाइटी मार्साई शाखा पक्षर भाषण कुसन सेट लेखा प्रत्येक को 2000 लेखा आर्थिक सहायता दिगला। दुर्नीति भ्रष्टाचार और कुशासन विरुद्ध में सूचना अधिकार भूमिका शीर्षक एक कार्यक्रम स्थानीय तहसील पड़िया अनुष्ठित हो कार्यक्रम में विधायक डॉक्टर दामोदर राउत जोगदे आईन सबुबले वित्तशाली और थिलावाला साधारण जनता एटी आईन सेवा पाइबार वंचित बोली कार्यक्रम में जोगदे पूर्वतन मंत्री भागवत प्रसाद महांति सूचना अधिकार आईन साधारण नागरिक ए शताब्दी सबुठ बड़ सुजोग निज वक्तव्य कहते सूचना अधिकारी कर्मी प्रदीप प्रधान आईनजीवी सुधीर महांति प्रमुख योगदान देते। आपण कौन करछन्ति विवेक को पचारना मुझे कहबी मुझे जानी पिला दिन पढ़ी गणमाध्यम हूँ गणतंत्र जागृत प्रणाली गणमाध्यम जदि न चाहब ठीक न कर सांसदीय गणतांत्रिक व्यवस्था ठीक भाव में कम कर तेणु आप ठीक भाव में कम करते गणतंत्र ठीक चलती मो मुहर कहीं शुणा आगामी निर्वाचन में डॉक्टर दामोदर राउत भूमिका कौन हम समस्त चाहिए बस दामोदर राउत बर्तमान जहाँ करते कर सारा ओडिशा बुलकर दुर्नीति भ्रष्टाचार विरुद्ध भाषण देवे लोके जहाँ विचार करेंगे दल गढ़ कौन दल चढ़ मुझे जो व्यक्ति अच्छी मोर दल गढ़ सामर्थ्य कहीं
ସେପରି କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲା ମର୍ଷାଘାଇ ବ୍ଲକ ଅନ୍ତର୍ଗତ ସଂଗ୍ରାମପୁର ଶାସନ ଗ୍ରାମରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ଏକ ନୂଆ ଘଟଣା। ଗ୍ରାମରେ ଥିବା ବିଭିନ୍ନ ସମସ୍ୟାକୁ ନେଇ ମହିଳା ସ୍ୱୟଂ ସହାୟକ ଗୋଷ୍ଠୀର ଶତାଧିକ ମହିଳାମାନେ ସମାଧାନ କରିବା ପାଇଁ ରାଜରାସ୍ତା ଖୋଲାଇଛନ୍ତି। ସଂଗ୍ରାମପୁର ଶାସନ ଗ୍ରାମରେ ଦୀର୍ଘଦିନ ହେବ ରହିଥିବା ବିଭିନ୍ନ ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନ ହେବା ଏବଂ ଏହାକୁ ନେଇ ଗ୍ରାମବାସୀ ବିଭିନ୍ନ ସମସ୍ୟାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହେଉଛନ୍ତି। ମହିଳାମାନେ ଦୀର୍ଘଦିନ ହେବ ଏହାର କୌଣସି ପ୍ରତିକାର ନ ହେବା ଦେଖି ଏବେ ପ୍ରତିବାଦ କରିଛନ୍ତି। ପ୍ରାୟ 24 ସ୍ୱୟଂ ସହାୟକ ଗୋଷ୍ଠୀର ମହିଳାମାନେ ଏକ ଶୋଭାଯାତ୍ରାର ସ୍ଲୋଗାନ ଦେଇ ଗ୍ରାମ ପରିକ୍ରମା କରିଥିଲେ ଏବଂ ଚେତାଇ ଦେଇଥିଲେ ଯଦି ଗ୍ରାମବାସୀମାନେ ଏହି ସମସ୍ୟାର ତୁରନ୍ତ ସମାଧାନ କରନ୍ତି ତେବେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଏହାର ଆନ୍ଦୋଳନ ଜୋରଦାର କରାଯିବ ବୋଲି। ଶୋଭାଯାତ୍ରା ଆମର ଏ ଗାଁରେ ବହୁତ ଅସୁବିଧା, ଆମ ସଂଗ୍ରାମପୁର ଶାସନ ଗ୍ରାମରେ ଏ ସ୍କୁଲ, ଅଥଚ ଆମେ ମହିଳାମାନେ କେଉଁଠି ମିଟିଂ କରିବୁ ବସିପାରୁନାହୁଁ ନା, ଆମ ସ୍କୁଲ ଜାଗା ବି ବହୁତ ଅସୁବିଧାରେ ରହିଛି। ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁ ଲୋକମାନେ ଆମ ଗାଁରେ ଥିଲେ ସେମାନେ ବି ଗାଁକୁ ସବୁ କଥାକୁ ମାନେ ଆଭଏଡ଼ କରି ରହୁଛନ୍ତି, କିଛି ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଆଗକୁ ଉଠାଇ ଚଲାଇ ଦେଉନାହାନ୍ତି। ଆଗକୁ ଆମେ ଗୋଡ଼ ବିଲା ବେଳକୁ ସିଏ ଆମକୁ ପଛକୁ ଟାଣିବାରେ ରହିଛନ୍ତି। ଯେହେତୁ ଆମେ କାଳେ ଆଗକୁ କାମ କଲେ ପୁରୁଷମାନଙ୍କର ମାନେ କ'ଣ ସମ୍ମାନରେ ହାନି ହୋଇଯିବ ନା, ମାଇପିମାନେ ଆଗକୁ ବାହାରିଲେ ସେଇଥିପାଇଁ ସେମାନେ ଆମକୁ କରାଇ ଦେଉନାହାନ୍ତି, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏକତ୍ରିତ ହୋଇଛୁ। ଆଜି ମିଶନ ଶକ୍ତି ଯାହାକି 24 ଗୋଷ୍ଠୀକୁ ନେଇକରି ସେ ଆଜି ତାର ଗୋଟେ ସଭାର ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଥିଲା। ଆର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଲା ଗାଁର ବହୁତ ଦିନ ହେଲା 25 ହେଲା ଗାଁ ଆଜି ଦୋପାଟି, ଯାହାକି ଗାଁର ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଯାହାକି ଅନାବାଜି ଜାଗାକୁ ନିଜସ୍ୱ ନାଁରେ କରିନେଇ ଯାହାକି 50 ଲକ୍ଷରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ ହେବ ଟଙ୍କା ହଡ଼ପ କରାଯାଇଛି। ମାଲକାନଗିରିଠାରେ ଏକ ମର୍ମନ୍ତୁତ ସଡ଼କ ଦୁର୍ଘଟଣା ଘଟିଯାଇଛି। ଜିଲ୍ଲାର କୋତମେଟା ଗ୍ରାମ ନିକଟରେ ସକାଳ ପ୍ରାୟ 8:10 ସମୟରେ କଟକରୁ ମାଲକାନଗିରି ଫେରୁଥିବା ନୀଳକଣ୍ଠ ବସ୍ ସହ ଏକ ବାଇକ୍ ଧକ୍କା ହୋଇଥିଲା। ଏହି ଦୁର୍ଘଟଣାରେ ବାଇକ୍ ଆରୋହୀଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିବା ଜାଣିବାକୁ ମିଳିଛି। ତେବେ ବାଇକ୍ ଆରୋହୀ ଜଣକ ହେଉଛନ୍ତି ଡମ୍ବୁରିଆ ବାଙ୍କିଆ। ଏହି ଦୁର୍ଘଟଣାରେ ଡମ୍ବୁରୁଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିବା ପରେ ସମ୍ପୃକ୍ତ ଅଞ୍ଚଳରେ ଉତ୍ତେଜନା ଦେଖାଦେଇଛି। ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକେ ବସ୍ଟିକୁ ଅଟକାଇ ରାସ୍ତାରେ ନିଆଁଜାଳି ରାସ୍ତା ଅବରୋଧ କରିଥିଲେ। ରାସ୍ତା ବନ୍ଦ ହୋଇଥିବା କାରଣରୁ କଟକ ଓ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ଆସୁଥିବା ବିଭିନ୍ନ ବସ୍ ଅଧା ବାଟରେ ଅଟକି ରହିଥିଲା। ମାଲକାନଗିରି ଜିଲ୍ଲାର ଶିଖପାଲିଠାରେ ବୃହତ ସେଚ ପ୍ରକଳ୍ପର ଶୁଭ ଅବସରରେ ବିଜେଡି ପକ୍ଷରୁ ଅନୁଷ୍ଠିତ ଏକ ସାଧାରଣ ସଭାରେ ମନ୍ତ୍ରୀ ଚନ୍ଦ୍ରସାରଥୀ ବେହେରା, ମାଲକାନଗିରି ବିଧାୟକ ମାନସ ମାଡ଼କାମୀ, ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ଅଭିନେତ୍ରୀ ପିଙ୍କି ପ୍ରିୟଦର୍ଶିନୀ, ବିହନ ନିଗମର ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ଅରବିନ୍ଦ ଢାଲି ପ୍ରମୁଖ ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ। ସଭାରେ ପ୍ରାୟ 10,000+ ଜନସମାବେଶ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ବିଭିନ୍ନ ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅଭିନେତ୍ରୀ ପିଙ୍କିଙ୍କ ଭାଷଣ ପରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଥିଲା। ଏହି ସେଚ ପ୍ରକଳ୍ପ ମାଧ୍ୟମରେ 7 ପଞ୍ଚାୟତର 20,000 ଲୋକ ଉପକୃତ ହେବା ସହ ଲୋକଙ୍କ ଆର୍ଥିକ ଅଭିବୃଦ୍ଧି ହେବ ବୋଲି ମନ୍ତ୍ରୀ ଚନ୍ଦ୍ରସାରଥୀ ବେହେରା ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲେ। ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ବିଜେଡି ସରକାରଙ୍କ ବିଭିନ୍ନ ଜନକଲ୍ୟାଣ ଯୋଜନା ଉପରେ ଭାଷଣ ଦେଇ ଲୋକଙ୍କ ହୃଦୟ କିଣିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିଥିଲେ। ଆମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଲା ଏଇ ଯେଉଁ 7 ପଞ୍ଚାୟତ ଅଛି, 7 ପଞ୍ଚାୟତରେ ସେମାନେ ସବୁ ଦାବି କରିଥିଲେ ମାନ୍ୟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ବଡ ଧରଣର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ 10,000 କର୍ମକର୍ତ୍ତା ରହିଛନ୍ତି, ସରପଞ୍ଚ, ସବୁ ନୋମିନି, ବିଧାୟକ, ମନ୍ତ୍ରୀ ମଧ୍ୟ ଆସିଛନ୍ତି। ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରାଇମ୍ ବୁଲେଟିନ୍ରେ ସମୟ ଏବେ ବ୍ରେକ୍ ରହିଛି।